लड़की एक लड़के को लेकर बैठी थी और उसको पता चल जाता है ये मेरा लड़का नहीं है। सभी लोग चौंक जाते हैं। दूसरी लड़की बोलती है तू झूठ बोल रही है। लड़की उठती है और उस लड़के को अपने पति को देकर चली जाती है। इधर डॉक्टर बच्चे को छुपाकर लेकर जा रहा था। तभी लड़की डॉक्टर को रोकती है और बोलती है ये मेरा बच्चा है, मुझे वापस दो, और अपने बच्चों के लिए डॉक्टर से लड़ने लगती है। तभी वहाँ लड़की का पति आ जाता है। तभी लड़की अपने बच्चे को छीन लेती है और देखती है और रोते रोते बोलती है हम लोग का बच्चा मिल गया। लड़का बहुत गुस्सा होता है और बोलता है मेरे बच्चे को किसके कहने पर बदले हो? डॉक्टर बोलता है इसके कहने पर। बदला था दूसरी लड़की। लड़के को फुसलाते हुए बोलती है तुमको मुझ पर भरोसा नहीं है, ये झूठ बोल रहा है। लड़का उसे धक्का देता है। इससे पता चलता है माँ का दिल कभी गलत नहीं होता। आज उसका सच सबके सामने आ गया।